सच में इस वीडियो को देखने के बाद आप कभी भी लड़कियों पर विश्वास नहीं करेंगे। यार सबसे पहले लड़की अपने माथे पर ग्लू लगाती है, इसके बाद वो लड़की अपने माथे पर पाउडर लगाती है, उसके बाद वो लड़की अपनी मेकअप किट को निकाल कर तरह तरह के मेकअप करने लगती है। यार धीरे धीरे वो मेकअप ऐसा लगने लगता है जैसे उसकी जमकर पिटाई हुई हो। एंड में वो लड़की एक कटोरी में शहद लेती है, उसके बाद वो उसमें फूड कलर को मिलाकर उससे फेक ब्लड बना लेती है और अपनी उस चोट वाले मेकअप के ऊपर उस ब्लड को लगा लेती है और वो अपनी आंखों में दवाई डालकर रोने की एक्टिंग भी करने लगती है। यार अगर आपकी बहन आपको पिटवाना चाहे तो ऐसा फॉर्मूला ट्राई कर सकती है। वीडियो को लाइक करके कमेंट में अपनी बहन का नाम जरूर से लिख देना।